أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما صدق الله العظيم. بات یہ چل رہی تھی کہ اللہ رب العزت نے اس آیت پاک میں جو والدین کے ساتھ حسن سلوک اور ان کے حقوق کی ادائیگی اور ان کے ادب و احترام کا حکم فرمایا ہے، اس سلسلے کی بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں. کل یہ بتلایا گیا تھا کہ ان احکامات پر ہمارے بڑوں نے اسی طریقے پر عمل کر کے دکھلایا بھی ہے اور نمونہ بھی پیش فرمایا ہے. والدین کے ساتھ حسن سلوک، ان کے ادب و احترام، ان کے حقوق کی ادائیگی پر ہمیں جو اجر ملنا ہے وہ تو آخرت میں حقیقی اجر ملے گا، لیکن اللہ رب العزت یہ اتنا اونچے درجے کا عمل ہے کہ اس کا اجر کچھ نہ کچھ اس دنیا کے اندر بھی اولاد کو عطا کر دیتا ہے. اب کچھ واقعات آپ کے سامنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کے نتیجے میں کیا ثمرہ اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر عطا کیا ہے، اس سلسلے میں کچھ نمونے واقعات سے آپ کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. بخاری شریف کی روایت ہے یہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک واقعہ بیان فرمایا ہے بنی اسرائیل جو قوم تھی اس کا، کہ بنی اسرائیل میں 3 لوگ اکٹھے سفر پر تھے، اچانک ایک تیز بارش اور موسلادھار بارش شروع ہو گئی. ان لوگوں نے بارش سے بچنے کے لیے کسی پہاڑ کے غار کے اندر پناہ لے لی جا کر، غار سمجھتے نا، پہاڑوں کے اندر جو سرنگ نما حصہ ہوتا ہے جی، اسے کہا جاتا ہے غار. اس میں وہ جا چھپے بارش سے بچنے کے لیے. اچانک ہوا یہ کہ اوپر سے ایک چٹان کھسکی اور اس غار کے منہ پر آ کر گر گئی اور غار کا منہ بالکل بند، اندر اندھیرا چھا گیا. تھوڑی دیر کے بعد سانس گھٹنے لگی ان کی. اب وہ تینوں کا حال یہ ہوا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرماتے ہیں کہ ان کی موت ان کے نظروں کے سامنے نظر آ رہی تھی. کیوں؟ اتنی بڑی چٹان تھی کہ وہ اسے دھکا دے کر کنارے کر بھی نہیں سکتے تھے. اب تینوں نے یہ فیصلہ کیا، بھائی اس سے نکلنے کا کوئی راستہ تو ہمارے پاس ہے نہیں سوائے اللہ بچا لے تو کیا کیا جائے. تینوں نے مشورہ یہ کیا کہ چلو ہم تینوں مل کر اللہ سے کسی اپنے ایسے عمل کا وسیلہ دے کر دعا مانگتے ہیں جو عمل ہم نے صرف اللہ کے لیے کیا ہو، اس کے وسیلے سے اللہ سے دعا کرتے ہیں. چنانچہ ایک نے دعا کی کہ اللہ، میں نے ایک شخص کو اپنے پاس بطور مزدور مزدوری کے رکھا تھا، ملازم، اس کی جو بھی اجرت طے تھی
कुछ दिनों तक तो मेरे पास काम करता रहा, लेकिन कुछ दिनों के बाद वो मजदूर मेरे पास से काम छोड़कर चला गया, और गया तो वो अपनी उजरत भी लेकर नहीं गया बल्कि मेरे पास ही छोड़ गया। मैंने जो उसके उजरत की रकम और उजरत का हिस्सा था जो मेरे पास वो छोड़ कर गया था मजदूर लिए बगैर, उसको मैंने बो दिया, वो गल्ले की शक्ल में था, बो दिया मैंने, उससे खेत उग गया। उस गल्ले को बेचकर मैंने उसके जरिए जानवर वगैरह खरीद लिए। गर्जे की ऐ परवरदिगार, मैं उसके उस छोड़े हुए माल को आगे लगाता रहा, यहां तक कि एक वक्त में बहुत सारे जानवर उसकी छोड़ी हुई जो उजरत थी उसके जरिए हासिल हो गए। कुछ दिनों के बाद बल्कि कुछ सालों के बाद वो शख्स मेरे पास आया और कहने लगा, अल्लाह के बंदे, अल्लाह से डर और मेरी उजरत मुझे दे दे जो मैं तेरे पास छोड़कर। तो मैंने उससे कहा कि ये जितने जानवर और ये चीज़ें जो लगी हुई हैं सामने, ये सब तेरी उसी उजरत में शामिल है, तू इन सब को ले जा। तो वो कहने लगा, अल्लाह के बंदे, मुझसे मजाक मत कर, मैं सिर्फ तुझसे अपनी उजरत मांग रहा हूँ, तू मुझसे मजाक कर रहा है। तो मैंने कहा, मैं मजाक नहीं कर रहा, बल्कि ये तेरे उसी छोड़े हुए उजरत को मैंने आगे बढ़ाकर तिजारत में लगा दिया और ये उसी से नफे की शक्ल में सारी चीजें हासिल हुई, इसलिए ये सब तेरा ही है, तू इसे ले जा। चुनांचे उस शख्स ने वो सारी चीजें ली और लेकर चला गया। ऐ परवरदिगार, ये अमल मैंने सिर्फ और सिर्फ तेरी रजा के लिए किए थे। अगर ये अमल मेरा तेरी बारगाह के अंदर मकबूल है तो ऐ परवरदिगार, तू इस पत्थर को हटा दे और हमें इस गार के अंदर से निकलने का रास्ता दे दे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वो पत्थर थोड़ा सा हट गए, थोड़ा सा हट गया। अब दूसरे ने दुआ की, ऐ परवरदिगार, मेरी एक चचाजाद बहन थी, मेरा उसके साथ मुआशका हो गया, मैं उसे दिलो जान से चाहने लगा। एक मर्तबा मैंने उससे अपनी ख्वाहिश का इजहार भी कर दिया और मैंने ये भी कह दिया कि भाई इतनी रकम दे दूंगा तुझे, तू मुझे अपने ऊपर कुदरत दे दे, मेरी ख्वाहिश पूरी करने की इजाजत तू मुझे दे दे। उसने रजामंदी का इजहार भी कर दिया। उस वक्त पर मैंने उसे वो रकम भी दे दी जिस वक्त का मैंने वादा किया था और उसने मुझे अपने ऊपर कुदरत भी दे दी। लेकिन जब मैं अपनी ख्वाहिश को पूरी करने के लिए उसके करीब हुआ तो उसने कहा, अल्लाह के बंदे, अल्लाह से डर और मेरी इस महफूज इज्जत को तार तार मत कर। ऐ परवरदिगार, उस वक्त मेरे दिलो दिमाग पर ऐसी कैफियत तारी हुई कि मैं बिल्कुल उसे छोड़कर हट गया और वो रकम भी मैंने वापस नहीं ली, उसे हदिया कर दिया। ऐ परवरदिगार, ये अमल मैंने सिर्फ और सिर्फ तेरी रजा के लिए किए थे। अगर ये अमल मेरा तेरे नज़दीक मकबूल है तो इसके बदले में हमें रास्ता दे दे। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, थोड़ा सा पत्थर और हट गया, उजाला अंदर आने लगा, हवा अंदर आने लगी, घुटन खत्म हो गई। फिर तीसरे ने दुआ की कि ऐ परवरदिगार, मेरे वालिदैन बूढ़े वालिदैन थे, मैं जंगल में बकरियां चराकर जब वापस आता, रोजाना का मेरा यही मामूल था कि जब जानवर लेकर आता मैं जंगल से तो उसमें जो दूध देने वाले जानवर थे उनका दूध दूह कर सबसे पहले अपने वालिदैन को पिलाता और फिर अपने बीवी बच्चों को पिलाता। ऐ अल्लाह, ये मेरा रोजाना का मामूल था, तू देख रहा था। एक दिन इत्तेफाक ऐसा हुआ कि
कि मैं जानवर लेकर दूर निकल गया और मेरे आने में देरी हो गई। जब मैं पहुंचा घर पर और दूध निकाल कर मैं वालिदैन के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि वो सो चुके हैं। ऐ परवरदिगार, मैंने उन्हें नींद से जगाना मुनासिब नहीं समझा और दूध का प्याला लेकर मैं उनके सरहाने खड़ा रहा कि जब आँख खुलेगी तो मैं इन्हें पिला दूंगा। मेरे बच्चे मेरे कदमों में पड़कर रोते रहे, बिलबिलाते रहे, लेकिन मैंने मुनासिब नहीं समझा कि अपने बच्चों को पहले पिलाऊं वालिदैन से और रोज़ाना के मामूल की खिलाफ वर्जी करूं। गर्जे की पूरी रात गुजर गई। जब सुबह को आँख खुली तो मैंने उनको दूध पिलाया। ए अल्लाह, ये अमल मैंने सिर्फ और सिर्फ तेरी रजामंदी के लिए किए थे। अगर ये अमल मेरा तेरी बारगाह में कबूल है तो हमें इस गार से रास्ता दे दे। अल्लाह के नबी फरमाते, पत्थर पूरा हट गया और तीनों को निकलने का रास्ता मिल गया। ये बुखारी शरीफ की हदीस है। ये वाकया अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया है। इसके अंदर ये जो तीसरा शख्स था, उसने वालिदैन की खिदमत और हुस्ने सुलूक के नतीजे में अल्लाह की बारगाह में दुआ फरमाई थी और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उस हुस्ने सुलूक का ये सिला इस दुनिया के अंदर ही दिया कि मौत के मुंह से उन तीनों को निकाल कर बाहर कर दिया। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? हजरते मुहद्दिसीन ने इस वाक़े को नकल करने के बाद खुसूसियत के तौर पर ये तीसरी जो वजह थी इसको अहम फोकियत दी है कि ये अहम तरीन अमल था। दर हकीकत पूरा पत्थर रास्ता जितने में उनको मिल जाए इसी तीसरे अमल की बिना पर हुआ था। ये है वालिदैन के साथ उसने सुलूक का समरा और फ़ायदा इस दुनिया के अंदर भी। इसी तरीके से एक वाकया और इसी तरीके का किताबों के अंदर लिखा हुआ है कि एक नौजवान था, वो अपने वालिदैन का बड़ा अदब व एहतराम किया करता था और हर वक्त उनकी खिदमत में रहा करता था। वालिदैन बूढ़े हो गए, भाइयों ने आपस में ये तय किया कि ऐसा किया जाए कि हम अपनी जायदाद का बंटवारा वालिदैन की ज़िंदगी में ही कर लेते हैं ताकि झगड़ा वफात के बाद न रहे। तो ये जो भाई इनका था, जो हर वक्त अपने वालिदैन की खिदमत में लगा रहता था, उनके अदब व एहतराम में लगा रहता था, इसने कहा भाई ऐसा है कि मेरी रजामंदी हासिल है आप लोगों को, आप जायदाद का बंटवारा कर लें, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए उसमें से, बस इतनी दरख्वास्त है कि वालिदैन मेरे हवाले कर दिए जाएं, मेरे हिस्से में, मैं इनकी खिदमत करूं और इनके साथ जो मेरा मामला है वो चलता रहे, इतना ही मुझे मेरी दरख्वास्त है, बकिया मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। चुनांचे दूसरे भाइयों ने बरहज़ा और रग़बत कबूल कर लिया, उन्होंने जायदादें तकसीम कर लीं और वालिदैन को ये अपने घर अपने साथ ले आया और दिन भर मेहनत और मजदूरी करता और जो मिलता लाकर अपनी बीवी बच्चों और खुसूसियत के साथ वालिदैन पर खर्च करता रहा और उनके साथ उसने सुलूक में लगा रहा, उनकी खिदमत में लगा रहा। यहाँ तक कि एक वक्त आया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को दोनों प्यारे हो गए। एक मर्तबा ये नौजवान रात में सो रहा था, उसने देखा ख्वाब में कि कोई कहने वाला ये कह रहा है कि ऐ नौजवान, तुमने अपने वालिदैन का जो अदब किया, उनको जो राज़ी रखा, उनको जो खुश रखा, उनके साथ जो तूने हुस्ने सुलूक का बर्ताव किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके बदले में तुम्हें इनाम अता करेगा। फिर उसी कहने वाले ने ये कहा, जाओ फला मकाम पर जो एक पत्थर है उसके नीचे एक दीनार है, उस दीनार को निकाल लो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारे लिए उसके अंदर बरकत रख दी है। जब ये सुबह नींद से बेदार हुआ
तो उसने जाकर उस पत्थर को उठाया तो यकीनन उसके नीचे से एक दीनार निकला। अब ये उस दीनार को लेकर खुशी खुशी घर की तरफ रवाना हुआ। गुजरते हुए बाजार के अंदर से जब गुजरा तो एक मछली बेचने वाले की दुकान के पास से इसका गुजर हुआ। अब इसने ये सोचा कि लाओ इस एक दीनार की मछली लिए चलते हैं बड़ी सी, ताकि आज हम मछली का कबाब बना कर खाएं। उसने एक दीनार की एक बड़ी सी मछली खरीद ली और लेकर घर पहुंचा। जब बीवी ने उस मछली को काटा पकाने के लिए तो उसके पेट से एक कीमती हीरा निकला। उसने ले जाकर उसे बाजार के अंदर फरोख्त किया तो उसकी इतनी कीमत मिली कि पूरी जिंदगी का खर्चा उससे उसका निकल गया। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? इस वाक्य को नकल करने के बाद उलमा ये लिखते हैं कि दर हकीकत ये किस चीज का इनाम था जो ख्वाब में उस निदा देने वाले ने यह बतलाया था कि अल्लाह तुम्हें इस वालिदैन के हुस्न सुलूक का कुछ इनाम देना चाहता है। समझ में आ रही कि नहीं भाई? ये समरा था वालिदैन के साथ उसने सुलूक और उनके अदबो एहतराम का। इसी तरीके से एक और वाकया हुकूकुल वालिदैन नाम की एक किताब है, उसके अंदर वालिदैन के हुस्न सुलूक के समरे के अंदर लिखा हुआ है कि एक बुजुर्ग दिन रात अल्लाह की इबादत में मशगूल रहा करते थे। एक दफा उनके दिल के अंदर यह ख्याल पैदा हुआ कि अल्लाह के किसी दोस्त से मुलाकात करनी चाहिए। तो वो जब सोए तो उन्हें ख्वाब में एक कहने वाले ने, एक निदा देने वाले ने यह निदा दी एक शख्स की तरफ इशारा करके, ये नौजवान अल्लाह का दोस्त है तो इससे मुलाकात कर। बुजुर्ग कहते हैं वो नौजवान बकरियों का रेवर चला रहा था, बकरियां चरा रहा था। जब आंख खुली तो अब मेरे दिल के अंदर बेचैनी पैदा हुई कि है कौन वो, मिलेगा कहां वो। कई दिनों तक तो मैं उसे तलाश करता रहा लेकिन मिला नहीं वो। ख्वाब में जो शख्स दिखलाया गया था और जिसके बारे में कहा था कहने वाले ने, ये अल्लाह का दोस्त है इससे मिल। फरमाते एक दिन मैं रास्ते से गुजर रहा था, इत्तेफाकन वो अपनी बकरियों का रेवड़ लिए चला जा रहा था। मेरे खुशी की इंतहा नहीं रही, मैं उसके पीछे हो लिया। मैं साथ साथ उसके साथ गया और मैंने उससे दरख्वास्त की कि मैं कुछ दिनों तक तुम्हारा मेहमान बनकर रहना चाहता हूं। उसने खुशी खुशी कबूल कर लिया। चुनांचे मैं उसके साथ चला गया। एक दिन रात का खाना खाने के बाद बैठकर गुफ्तगू कर रहे थे दोनों, तो वो बुजुर्ग कहते मैंने उस नौजवान से पूछा, तुम्हारा कौन सा ऐसा अमल है कि जिसकी बिना पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें अपने दोस्तों की फेहरिस्त में शामिल कर लिया है। फिर मैंने अपने उस ख्वाब का पूरा वाकया उस बकरी चलाने वाले, रेवर चलाने वाले नौजवान से नकल किया। तो बुजुर्ग फरमाते हैं मेरी उन बातों को सुनकर और उस ख्वाब को सुनकर उसके आंखों में आंसू आ गए और रोने लगा, और उसने सामने का पर्दा हटाया जो उसके घर के अंदर लगा हुआ था। तो बुजुर्ग कहते हैं मैं हैरान और परेशान हो गया कि उसके अंदर दो बूढ़े मस्के शुदा, यानी जिनके चेहरे और जिसमें मस्क हो चुके थे, इंसानी शक्ल में नहीं रह गए थे वो, ऐसे मस्क शुदा दो बूढ़े, एक औरत और एक मर्द अंदर मौजूद थे। मैं घबरा गया, मैं पूछने लगा ये क्या माजरा है। तो उस नौजवान ने बताया कि ये मेरे बूढ़े माँ बाप हैं, इनकी जिंदगी गफलतों में गुजर रही थी, अल्लाह की नाफरमानियों और हुक्मों को तोड़ने में गुजर रही थी।
और एक मर्तबा इन्होंने अल्लाह की शान में, अल्लाह की शान में ऐसी सख्त तरीन बदतमीजी और गुस्ताखी की कि अल्लाह ने इनके चेहरों को मस्ख कर दिया। इन्हें अपने करतूत की सजा तो मिल रही है दुनिया के अंदर, लेकिन है तो मेरे वालिदैन ही ना। मैं रोज आना दिन भर बकरियां चरा कर जब वापस आता हूं तो अपने हाथों से खाना पकाकर इनको जाकर मुंह के अंदर डालकर खिलाता हूं, और ये अमल मेरा मुसलसल जारी और सारी है। बस मेरे पास यही एक अमल है, और तो मैं ऐसा कोई अमल करता ही नहीं कि जो मैं तुम्हें बता सकूं कि क्या कहते हैं, जिसकी बिना पर मैं अल्लाह के नज़दीक मकबूल और महबूब बन जाऊं। चुनांचे उस बुजुर्ग ने उन्हें सीने से लगाया उसे और ये फरमाया कि हम तो दिन रात अल्लाह की इबादत और जिक्र में लगे रहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हें ये मकाम वालिदैन की खिदमत के नतीजे में और हुस्न सलूक के नतीजे में दे दिया कि जो हम इबादतों के जरिए भी रातों को जाग कर और दिन में रोजे रख कर भी मकाम को नहीं हासिल कर सके कि हम अल्लाह के दोस्तों की फेरिस्त में अपना नाम लिखवा सके। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? ये समरा अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसी दुनिया के अंदर दे दिया वालिदैन के साथ हुस्न सलूक का कि अपने दोस्तों की फेरिस्त में शामिल फरमा लिया। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? इसी तरीके से हजरत ख्वाजा अजीजुल हसन रहमतुल्लाह अलैह खिरकानी बहुत पाए के बुजुर्ग गुजरे हैं। इनके एक भाई थे, ये निहायत इबादत गुजार। ख्वाजा अजीजुल हसन साहब खुद लिखते हैं कि निहायत इबादत गुजार, रात दिन अल्लाह की इबादत में मशगूल, रोजों का रखना, जिक्र अजकार की पाबंदी, बड़ी इसके अंदर वो आगे थे। जबकि ख्वाजा साहब फरमाते मेरा मामूल कुछ ज़्यादा जिक्र इबादत का तो था नहीं, हाँ बस इतना किया करता था कि मेरे वालिदैन की खिदमत और इताअत में मेरा वक्त ज़्यादा गुजरता था। एक रात आप अपने भाई के बारे में लिखते हैं कि मेरे भाई इबादत में मशगूल थे कि एक निदा देने वाले ने निदा दी, कोई कहने वाला ये कह रहा था कि हमने तुम्हारे भाई की मगफिरत कर दी और उसके बरकत और उसके सिले में तुम्हारी भी मगफिरत कर दी। कहते मेरे भाई सोचने लगे, बताइए दिन रात इबादत में मैं लगा हुआ हूँ, रोजे मैं रख रहा हूँ, जिक्र तस्बीह में मेरा वक्त गुजर रहा है, क्या मेरा एक भी अमल अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं कि मैं मुझे मेरी मगफिरत मेरे भाई के बदले में हो रही है? तो मेरे दिल के अंदर जब ये ख्याल आया तो वापस उस निदा देने वाले ने निदा दी कि हमें तेरी इबादत की हाजत नहीं, बल्कि मोहताज माँ बाप की खिदमत की इताअत मतलूब है। तेरी इबादत की हाजत बल्कि मोहताज माँ बाप के खिदमत और इताअत मतलूब है, और उसके अंदर तेरा भाई लगा हुआ है जो मेरे मतलूब को पूरा कर रहा है, इसलिए उसकी मगफिरत की और उसके सिले में तेरी मगफिरत की। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये मगफिरत का जो सिला अदा किया इसी दुनिया के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बतला दिया, वो क्या था? समरा था वालिदैन के साथ उसने सलूक और उनकी खिदमत का। और ये वाकया तो मुस्लिम शरीफ और दीगर तमाम हदीस की किताबों के अंदर आपको मिलेगा, सही हदीसों के अंदर। हजरत उवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह जलीलुल कद्र ताबई हैं, खैरुत ताबईन में से हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जमाना पाया इन्होंने, और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास नहीं जा सके। बल्कि एक किताब के अंदर तो मैंने ये भी पढ़ा कि एक मर्तबा वालिदा की इजाज़त लेकर गए भी मदीने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए, लेकिन जब मदीने पहुंचे तो पता ही चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जंग के अंदर गजवे में तशरीफ ले गए। वालिदा ने इजाज़त देते वक्त ये कहा था, बेटा बहुत जल्दी आ जाना। अब जब लोगों से पूछा भाई कब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वापसी होगी, तो एक लंबी मुद्दत उन्होंने बतलाई, और वालिदा की इजाज़त उतनी लंबी
मुद्दत तक ठहरने की नहीं थी तो वापस चले गए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास ख़त लिखा, पैगाम भेजा था। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया था अपने वालिदा की खिदमत में लगे रहो, मेरे पास मत आना। उनके उस अमल पर अल्लाह के नबी ने रजामंदी का इजहार भी फरमाया था। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या सिला बदलाया इस अमल का, इस वालिदा की खिदमत के नतीजे में? अपना जुब्बा हजरत अली और हजरत उमर के हवाले किया कि ये अगर मैं जिंदा न रहा तो उवैसे करनी को पहुंचा देना और कह देना कि इस जुब्बे को पहनकर मेरी उम्मत के लिए मगफिरत की दुआ करेंगे। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? और फरमाया कि उवैस ने वालिदा की खिदमत करके ये सिला हासिल कर लिया है, ये समरा हासिल कर लिया है कि अगर वो अल्लाह की कसम किसी चीज के बारे में खा ले तो अल्लाह कसम के अंदर हानिस नहीं होने देगा, वो कसम उसकी पूरी कर देगा। जब ये वैसे करनी एक मौके पर हज करने के लिए आए तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला हर हज के मौके पर और खास तौर पर उस मौके पर जिसमें ये हज करने के लिए आए थे, ये कहा था कि अगर कबीले करने का कोई शख्स उवैस नामी आए तो उसको मेरा सलाम कहना और ये कहना कि उमर ने तुमसे दुआ की दरख्वास्त की है। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? ये मकाम हजरत उवैस करनी को कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कह रहे हैं उनसे कहना कि मेरी उम्मत के लिए दुआए मगफिरत करेंगे। हजरत उमर ये कह रहे हैं कि उनसे मेरे लिए दुआ करवाना जाकर। सहाबी रसूल हैं ये, सहाबी का मकाम कोई ताबई कभी पा ही नहीं सकता, लेकिन माँ की खिदमत के सिले और नतीजे और समरे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या मकाम अता कर दिया आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? इसी तरीके से तफसीर अजीजी, तफसीर मालिमुत तंजील, तफसीर तबरी, इन तीनों के अंदर ये वाकया लिखा हुआ है। एक बनी इसराइल का कोई बच्चा था जिसके वालिद इंतकाल कर चुके थे, यतीम बच्चा था, लेकिन वालिदा का बड़ा फरमा बरदार, बगैर उनकी रजामंदी के कोई काम करता नहीं था। ये एक गाय पाल रखी थी इसने और उसकी बड़ी रेख देख किया करता था। एक मरतबा वो चराने के लिए निकला तो एक फरिश्ता इंसानी शक्ल के अंदर आया और उसने कहा ये गाय मुझसे बेचोगे? कहने लगा कितनी कीमत दोगे? कहने लगा इतनी कम कीमत बतलाई। कहने लगा अम्मा से पूछ के आऊँगा फिर बताऊँगा बेचना या नहीं। जब वालिदा से पूछी तो वालिदा ने इनकार कर दिया, ना इतनी कीमत में नहीं दूंगी मैं। दूसरे दिन फिर वो पहुँचा, फिर वही हाजिर हुआ, कहा ना अम्मा ने मना कर दिया। कहा अच्छा इतनी कीमत में दोगे? कहा अम्मा से पूछूँगा तब बोलूँगा। फिर पूछा उसने, फिर वालिदा ने इनकार किया। ऐसे कई मरतबा हुआ, बिल आखिर उसने आखिरी मरतबा ये कहा कि मैंने अब तक जहाँ तक अपनी वालिदा को जांचा और परखा है इस नतीजे पर पहुँचा है कि वो इसके बेचने पर रजामंद और खुश, इसलिए मैं साफ कहता हूँ कि मैं तुम्हें नहीं दूंगा। वो फरिश्ता था, उसने कहा कि तुम्हें इसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल इज्जत सिला अता करेगा, इस वालिदा के खिदमत और रजामंदी के नतीजे में तुम्हें सिला अता करेगा कि अब इस गाय की कीमत इतनी मिलेगी कि तुम्हें खुद इसका यकीन नहीं रहेगा। इत्तेफाक ऐसा कि बनी इसराइल की कौम के अंदर एक शख्स का कत्ल हो गया, कातिल का पता नहीं चल रहा है। कातिल जो था वो खुद कत्ल करने वालों की तलाश में शामिल हो गया। समझ में आ रही कि नहीं आ रही बात? हजरत मूसा का ज़माना था, वाकया कुरान पाक के अंदर भी है, सूरह बकरा के अंदर। कैसे तलाश किया जाए? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बताया भाई एक गाय ज़बह करो, उसका गोश्त लाकर इसके जिस्म से छुआ दो, ये खड़ा होकर खुद बता देगा इसका कातिल कौन है। अब उन्होंने पूछना शुरू किया वो गाय कैसी होगी, तो थोड़ी सी बताया ऐसी, फिर उनका वो और थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है कलर कैसा होगा, और थोड़ा ये कि पूछते रहे, बहरहाल तफसील बढ़ती रही उसकी। बिल आखिर नतीजे में जो तफसील गाय की बताई गई, अब वो गाय तलाश कर रहे हैं तो कहीं मिली नहीं,
तलाश करते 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 पहुंचे इस बच्चे तक। इसी गाय के अंदर वो सारी खसूसियत पाई जा रही थी। अब जब उन लोगों ने कीमत मांगी, पूछी, तो उसने कहा भाई इस गाय को ज़बह करने के बाद, खाल निकालने के बाद, उस खाल के अंदर जितने दीनार आएंगे उतना दीनार इसकी कीमत, मरते क्या ना करते, दिया। हाँ भाई, उनका तो मसला हल हुआ, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस सिले के अंदर, मुफस्सरीन लिखते हैं, ये सारा इनाम जो इस बच्चे को मिला है यतीम, ये सब वालिदा के रजामंदी के समरे और नतीजे के अंदर मिला हुआ है। तो ये कुछ वाकयात थे जो आपके सामने पेश करने के मकसद ये थे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक, उनके अदब व एहतराम, उनके हुकूक की अदायगी, इन सारे मामलात का सिला और समरा कुछ ना कुछ दुनिया के अंदर भी दे देता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपनी इबादत के बाद और शिर्क से बचने के बाद सबसे पहला हुक्म इस आयत पाक के अंदर ये दिया, वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक करो। दूसरा हुक्म है रिश्तेदारों के साथ हुस्न सुलूक, उस सिलसिले में गुफ्तगू कल आपके सामने की जाएगी। दुआ फरमाइए, अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान पाक की सही समझ नसीब फरमाए और कमा कऊ उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व शफीअना व हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين।